संजय पुरोहित हियर। टुडे वी वुड लाइक टू सी सप्लीमेंट्री लेसन नंबर 9 होली रिटन बाय के ए अपास। आई एम संजय पुरोहित फ्रॉम संकेत स्टडी सेंटर एंड टुडे वी वुड लाइक टू सी हाउ द कैरेक्टराइज होली द लिटिल गर्ल बिकम मैच्योर एंड इनिशियली शी वॉज इनोसेंट. She was tricked by many people as they were considering simpleton means very foolish. But later on, how she can decide her own decision and how she can reply the other. From her very childhood, she was not only neglected at home, but the entire family. And why did her teacher take special interest in her? Did Holi measure up to her teacher's expectation and fulfill the teacher's expectation or not? That we have to see in this lesson. You would like to see half the lesson today and then remaining you have to see the another video. Prior to that, every now and then, those who are watching my video, I have got the tendency to give some sort of summary over here. Ram Lal was Nambardar. Nambardar matlab ke wo zamane mein gaon mein रेवेन्यू कलेक्ट करने के लिए एक ऑफिसर जो अपॉइंट किया जाता था उसको रेवेन्यू ऑफिसर को नंबरदार ऑफ द विलेज बोलते थे. ही हैड गॉट 7 चिल्ड्रन इन दैट एरा. इट वाज अ यूजुअल 3 सन्स 4 डॉटर्स एंड होली इनोसेंट गर्ल नेम ओरिजिनल नेम सुलेखा वाज द फोर्थ डॉटर नेम सुलेखा. व्हेन शी वाज ओनली 10 मंथ ओल्ड शी हैड अ फॉल फ्रॉम द कॉट and that seemed to have damaged some part of the brain. Aisa hota hai kai bachchon ko, but har baar brain damage ho aisa zaruri nahi. Then at the age of 2 she had a smallpox and that left deep pock marks. Wo chicken pox ke marks hote hai na, pock marks all over the body, and she couldn't speak till she was 5, and when she started speaking she used to stammer, falter or stutter. Haklana isko hindi mein bolte hai. So, very usual, other children made fun of her. She talked very little. अब जो हकलाते हैं वो थोड़ा कम बोलते हैं क्योंकि उनको पता है कि हमारे लोग हमारी मजाक उड़ाते हैं. That is why. Ramlal's other children were very healthy and strong, and her brothers had been sent to the city to students in school and later in the college. वो जमाने में ऐसा था कि boys को ज्यादा priority और उनको काफी जो अपने लाइकिंग के सब्जेक्ट में जाने देते थे, बट गर्ल्स को तो बाहर भेजते ही नहीं थे. हर एल्डेस्ट सिस्टर राधा वॉज ऑलरेडी मैरिड. वो जमाने में उनको मैरिज भी जल्दी करवा देते थे. हर सेकंड सिस्टर, वो भोली की सेकंड सिस्टर मंगलास मैरिज हैड बीन सेटल. उसके भी एंगेजमेंट कर दिए गए एंड सून हर पेरेंट्स वुड फाइंड अ सुटेबल ग्रूम फॉर चंपा द थर्ड डॉटर. अब बाकी कौन बची? भोली, बट वो छोटी थी. ऑल द गर्ल एक्सेप्ट सुलेखा एक्सेप्ट भोली were good looking and healthy, so they could easily find grooms. उनके लिए दूल्हा ढूंढना कोई बड़ी बात नहीं. नंबरदार या तो सूबेदार या तो रेवेन्यू ऑफिसर की पोजीशन काफी अच्छी थी, तो इजीली राइट ही कुड. बोली's father only worried about her, that is Boli. A primary school was inaugurated open right by the tehsildar in Boli's village. उस जमाने में स्कूल खोलो तो बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाती थी. At the opening ceremony, Tehsildar asked Ramlal to send his daughter to study and set an example to the villagers, right? As he was the revenue officer and a government representative, भाई आप अपनी बच्ची को भेजोगे तो एक आप exemplify करोगे, लोगों को एक example set करोगे कि देखो, right? Revenue officer की बच्ची भी स्कूल में है तो हमको भी बच्चों को स्कूल में भेजना चाहिए. Ramlal could not dare to ignore the Tehsildar and decided to send his 7-year-old daughter Boli at school. काफी लेट माना जाता है, अपने यहाँ तो 2-2.5 साल में ही भेज देते हैं. बोली वॉज ड्रेस्ड अप प्रॉपरली इन वन ऑफ चंपास ड्रेस एंड सेंट टू स्कूल एंड फॉर द फर्स्ट टाइम शी वॉज बाथेड प्रॉपरली एंड हर हेयर वॉज ऑयल्ड एंड कॉम. नहीं तो घर पे उसकी और कोई ध्यान ही नहीं देते थे, हमने देखा इग्नोर करते थे. बोली वॉज अफ्रेड एज टू वेयर शी वॉज बींग टेकन एंड एट स्कूल शी सेट इन अ कॉर्नर एंड व्हेन द टीचर आस्क्ड हर नेम she stammered, stuttered, faltered, halted and began to weep or cry.
हर टीचर केम टू हर, एनकरेज हर, टीचरों का यही जॉब होता है टू कम टू स्कूल रेगुलरली एंड पुट द फियर आउट ऑफ हर हार्ट सो दैट सी वुड बी एबल टू स्पीक लाइक एवरीवन एल्स एंड फ्लुएंटली एंड एलिगेंटली. सी देन गेव हर ए बुक एंड टोल हर दैट सी वुड इन टाइम लर्न मोर देन एवरीवन ओवर हियर इन द विलेज एंड नो वन वुड लाफ एट हर. People would listen to her with respect, and that was the promise given by teacher, and that had to fulfill by whom? None other than the student. Year passed, and the village became a town, and the primary school became the high school. The place had a cinema and cotton ginning mill as well. Oh, prosperous city ya to town mana jata hai. Village converted into small town, right? And the mail train began to stop or halt at the railway station. Ramlal and his wife. But worried for Boli's marriage, बाकी चारों के हो गए थे. They found a prospective groom in December, जो काफी old age, उसके पापा की उम्र का था. पर वो जमाने में पैसे देखा जाता था, अच्छी पोजीशन देखी जाती थी, राइट? वो ग्रूम कितना भी राइट पढ़ा लिखा है नहीं के राइट कैपेबल है कि नहीं, वो सब नहीं देखा जाता था. उसके पास कितनी एसेट्स है, प्रॉपर्टी है, वो देखा जाता. Who was grocer with a big shop, house and mainly lot of money. He was absolutely old, one can say age of the father, and about 45 or 50 year old, and had grown up children from his first marriage. मतलब कि ये तो दूसरी बार के मैरिज वाला था. He had not asked for a dowry, but he didn't know about Boli's pock marks or Boli's innocentness, etc. On the day fixed for the marriage, December reached Boli's house with a marriage party, a brass band. Playing popular Indian film tunes headed the procession. और वो आराम से ऐसे झूलते झूलते आ रहे थे, नाचते गाते, right? दूल्हे की बारात में. The groom was seated on a decorated horse. Boli's sister were jealous of her कि उनके तो इतने अच्छे मैरिज नहीं हुए थे. Ramlal was very happy as he never thought that there would be such a grand wedding for Boli that he could not able to do for other girls. However, at the garland ceremony, December chanced to see Boli's face full of pock marks. Oh, by chance, usne dekh liya. So he immediately stopped everything and demanded 5,000 rupees from Ramlal as a dowry, jo pehle usne mana kiya tha. Ramlal put his turban, pehle ke zamane mein to unki pagri, right, bahut izzat mani jati thi, to usne uske paon ke tale rakh di. December's feet, but the greedy Ramlal said he would marry only if he got that amount what he mentioned. When the father brought the money to give the groom, Boli pushed up the garland that the groom was trying to put round her neck. Ab usne mana kar diya. Very bold, right? It fell into the fire without the slightest stammering. Jo pehle stammered, faltered, stuttered karti thi, ab straightforward, fluently and arrogantly Boli told her father to take his money as he was not going to marry the lame, langda tha ek to ek. Old man was so greedy. Ramlal told his daughter that no one would marry her. At this, Boli replied that she would serve them in old age. Jo khas karke aajkal, right, parents ki wo log koi seva nahi karte old age mein. And she would teach in the same school where she had studied. A teacher who was witness all drama was feeling very happy, very excited. The way her student had saved under her guidance, and thus the chapter is over. ये मैंने आपको पूरे chapter की summary बता दी. आज हम लोग पार्ट वन ही देख पाएंगे क्योंकि वो काफी लेंदी है, तो हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं, राइट? तो लेट स्टार्ट. हर नेम वाज सुलेखा, बट सिंस हर चाइल्डहुड एवरीवन हैड बीन कॉलिंग हर बोली. बोली मतलब के गुजराती हिंदी वर्ड है, काफी इनोसेंट, राइट? हु कैन इजीली ट्रिक बाय अदर्स, द सिंपलटन दैट इज पुलिस. She was the fourth daughter of Nambardar. Nambardar मैंने आपको समरी में बताया, revenue officer, जो गांव में revenue कम taxes वगैरह collect करते हैं वो. उसका नाम, पापा का नाम था रामलाल. When she was 10 month old, she had fallen off the cot on her head and perhaps it had damaged some part of the brain. ऐसा होता है कभी कभार. That was why she remained a backward child and came to be known as Boli, innocent, foolish, the simpleton. Dusra jo iske saath hadsa hua, at birth, child was very fair and pretty, but when she was 2 year old,
शी हैड एन अटैक ऑफ स्मॉल पॉक्स। वो आजकल भी होता है बट काफी कम, बट इन द ओल्डन डेज तो काफी होता था। ओनली द आईज वर सेव्ड, बाकी पूरा मुंह बिगड़ गया था फेस उसका, बट द एंटायर बॉडी वॉज परमानेंटली डिसफिगर्ड। डिसफिगर्ड मतलब स्कैर्ड, राइट? डिसफिगर्ड का मतलब क्या होता है? स्कैर्ड बाय डीप ब्लैक पॉक मार्क्स। पॉक मार्क्स मतलब चिकन पॉक के जो निशान रह जाते हैं वो, राइट? लिटिल सुलेखा कुड नॉट स्पीक टिल शी वॉज फाइव। ये भी एक थोड़ा प्रॉब्लम ही था, जनरली एक डेढ़ साल के बाद बच्चे बोलने लगते हैं। एंड व्हेन एट लास्ट शी लर्न टू स्पीक शी स्टैमर्ड। स्टैमर्ड मतलब फॉल्टर्ड, स्टटर्ड, बराबर, मतलब के हकलाना। द अदर चिल्ड्रन ऑफर मेड फन ऑफ हर एंड मिमिक मतलब इमिटेटेड, कॉपी हर। एज अ रिजल्ट शी टॉक वेरी लिटल। जब बच्चे जान जाते हैं कि लोग मेरी मजाक उड़ाते हैं तो वो चीज से वो परे रहते हैं या दूर रहते हैं। अब रामलाल की हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री, राइट? मिमिक का मतलब मैंने आपको समझाया, इमिटेटेड या तो कॉपी। रामलाल हैड सेवन चिल्ड्रन, थ्री सन्स एंड फोर डॉटर्स, एंड द यंगेस्ट ऑफ देम वाज बोली। सबसे छोटी वो थी, वो तो सबसे प्यारी होनी चाहिए पर यहाँ पे उल्टा था। इट वॉज ए प्रॉस्परस फार्मर्स हाउस होल्ड, मतलब कि वो रिच थे, पैसे की कोई कमी नहीं थी। एंड देयर वाज प्लेंटी टू ईट एंड ड्रिंक, मतलब खाने पीने की भी कोई कमी नहीं थी। ऑल द चिल्ड्रन अपार्ट फ्रॉम होली, अपार्ट फ्रॉम बोली, राइट, एक्सेप्ट बोली, वर हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग। द सन्स हैड बीन सेंट टू द सिटी टू स्टडी इन स्कूल्स एंड लेटर इन कॉलेजेस। उनकी सभी फीस पूरी की जाती थी, पुराने जमाने में ऐसा था, राइट, के बॉयज को, सन्स को, राइट, उनका वेलकम भी किया जाता था जब वो बॉर्न होते थे, राइट, और गर्ल्स को इतना कोई इंपॉर्टेंस नहीं, नेग्लिजेंस, राइट, और बॉयज को सिटी में भी भेजा जाता था, गर्ल्स को घर के बाहर भी नहीं। ऑफ द डॉटर्स राधा द एल्डेस्ट हैड ऑलरेडी बीन मैरिड, उसके तो शादी भी हो चुकी थी, पहले के जमाने में 12 13 14 साल पे, राइट, शादी हो जाती थी। द सेकंड डॉटर, द सेकंड डॉटर मंगलास मैरिज हैड आल्सो बीन सेटल, उसके भी, राइट, एंगेजमेंट कम शादी तय हो चुकी थी, हुई नहीं थी, तय हुई थी। एंड व्हेन दैट वाज डन रामलाल वुड थिंक ऑफ द थर्ड चंपा, और तीसरे के बारे में भी वो सोच रहा था। नॉट ओनली दे वर गुड लुकिंग बट दे वर क्वाइट हेल्दी एंड, राइट, गुड इनफ टू मैरी, एंड इट वॉज नॉट डिफिकल्ट टू फाइंड ब्राइड ग्रूम्स फॉर देम बिकॉज दे वर गुड लुकिंग, दे वर हेल्दी एंड राइट प्रीटी लुकिंग गर्ल्स। बट बोली को ये सब, राइट, प्रॉब्लम करेगा आगे जाके। रामलाल वॉज वरीड अबाउट बोली, उसकी जो चौथी बेटी थी, सिंपलटन, फुलिस और पॉक मार्क्स थे, पूरा चेहरा बिगड़ गया था। He had neither good looks nor intelligent, न तो अच्छी दिखती थी न तो स्मार्ट थी, ऐसा वो लोग मानते थे, right? पहले से उसको कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं दिया गया था। Now, how husband and wife they were talking and treating about the other girls, right? Apart from Boli. Boli को कैसे ट्रीट करते थे, बाकी सबको कैसे ट्रीट करते थे। Boli was 7 year old when Mangla was married. And the same year, a primary school for girls was opened in their village. तहसीलदार, जो बड़ा सूबेदार किस्म का माना जाता था, गांव का मुखिया या तो main person, तहसीलदार साहिब came to perform its opening ceremony. Inauguration के वक्त कोई बड़ा सा आदमी को बुलाते हैं और तहसीलदार आया और उसने रामलाल को क्या सजेस्ट किया? He said to रामलाल, as a revenue official, as a नंबरदार, You are the representative of the government in the village, and so you must set an example to villagers. You must send your daughters to school. Ramlal, तुम गांव के revenue officer हो, एक representative हो government के, right? ये village के, और तुम एक example set कर सकते हो, right? Villagers को, you must send your daughter to school. आपको अपनी बेटी को, right? Daughter को village के school. एग्जाम्पल सेट करना चाहिए, सॉरी, एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए कि देखो अगर रेवेन्यू ऑफिसर की बेटी स्कूल जा सकती है तो हमारी बेटी क्यों नहीं। यू शुड सेट एन एग्जाम्पल। दैट नाइट व्हेन रामलाल कंसल्टेड हिज वाइफ, सी क्राइड। देखो
विमेन इज एनिमी ऑफ विमेन. सी क्राइड, आर यू क्रेजी, क्या पागल हो गए हो? इफ गर्ल्स गो टू स्कूल हु विल मैरी देम. वो जमाने में ऐसा था कि अगर गर्ल्स ज्यादा पढ़ी लिखी है तो बॉयज पढ़े लिखे नहीं है तो शादी कौन करेगा उनसे, है? आर यू क्रेजी, इफ गर्ल्स गो टू स्कूल हु विल मैरी देम, उनसे मैरिज कौन करेगा. बट रामलाल हैड नॉट द करेज टू डिसओबे द तहसीलदार. वो बड़ा मुखिया था, बड़ा ऑफिसर था, और उसको अगर डिसकरेज कर दिया, डिसओबे किया, राइट, तो फिर उसके ऊपर कुछ प्रॉब्लम हो सकती है. एट लास्ट हिज वाइफ सेड, आई विल टेल यू व्हाट टू डू, क्या करना है देखो, मेरी सुनो. सेंड बोली टू स्कूल एज इट इज, जैसे वैसे ही भेज दो. देयर इज लिटिल चांस ऑफ हर गेटिंग मैरिड, ऐसे भी उसकी शादी होना तय नहीं है क्योंकि वो अच्छी दिखती नहीं है, वो पुलिस है, उसके पास कोई सेंस नहीं है तो कोई उससे शादी तो करेगा नहीं. लेट हर सेंड, तो ऐसा करके, राइट, अगर हम लोग देखेंगे तो इसको भेज देते हैं. वाइफ रेडी टू सेंड बट अंडर टर्म्स एंड कंडीशन. लेट द टीचर्स एट स्कूल वरी अबाउट हर, चलो अपनी मुसीबतें टीचर पे डाल दो, राइट. ऐसा होता है कभी कभार, राइट, पेरेंट्स से अगर एक आध बच्चा संभाला नहीं जाता, इट्स अ क्रिटिसिज्म, और टीचर को बोलते हैं कि आपका मानते हैं, बट आजकल ऐसा होता नहीं, पहले के जमाने में काफी रिस्पेक्ट मिलता था. नेक्स्ट डे रामलाल कॉट बोली बाय द हैंड एंड सेड कम विथ मी, जैसे जोर जबरदस्ती ले जाता है ना, खींच के ले जाता है, ऐसा लग रहा है. बोली वॉज फ्राइटन, शी वॉज अफ्रेड ऑफ गोइंग टू ए न्यू प्लेस, शी हैड नेवर गॉन आउट, राइट, किसी के घर गई नहीं. सी डिडंट, देखो खींच के ले जा रहा है ऐसा लगता है. He didn't know what a school was like. उसको तो कुछ पता ही नहीं था स्कूल क्या होता है. He remembered how a few days ago their old cow लक्ष्मी, काउ का नाम था लक्ष्मी, had been turned out of the house and sold. इसको ये वारदात अच्छे से याद थी कि उनकी काउ जिसका नाम था लक्ष्मी, राइट, उसको घर के बाहर ले गए थे और सोल्ड आउट किया था, तो उसको भी ऐसा लगा कि उसको भी सोल्ड आउट कर देंगे. बिकॉज ऐसा नहीं कि उसको सेंस नहीं थी, पर एक राइट डर सा छा गया था. तो हकलाते हुए, स्टैमर्ड, स्टटर्ड, हॉल्टर्ड एंड फॉल्टर करते हुए, नो, सी शाउटेड इन टेरर एंड पुल हर हैंड अवे फ्रॉम हर फादर्स ग्रिप. फादर ने जोर से पकड़ के रखा था तो फादर की ग्रिप को छुड़ाने लगी कि नो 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 आई डोंट वांट टू गो. उसको लगा कि उनकी काउ लक्ष्मी की तरह उसको भी सेल आउट कर दें. अब पापा चिल्लाए, व्हाट्स द मैटर विथ यू यू फूल, शाउटेड रामलाल. इसको अच्छी तरह से पेश ही नहीं आते थे. आई एम ओनली टेकिंग यू टू स्कूल, देन ही टोल्ड हिज वाइफ लेट हर वेयर सम डिसेंट क्लोथ टूडे. वैसे तो वो लोग ने कभी उनको अच्छे कपड़े पहनाए नहीं, पर आज उसको अच्छे कपड़े पहना के भेजो. और एल्स व्हाट विल द टीचर्स एंड अदर स्कूल गर्ल्स थिंक ऑफ अस व्हेन दे सी हर. प्रेस्टीज इश्यू, ऐसा नहीं कि अपनी बच्ची को अच्छे कपड़े पहनाने हैं, ऐसा है कि लोग क्या कहेंगे, राइट. नंबरदार की बच्ची ने ऐसे कपड़े पहना, राइट, ऐसे कपड़े पहना और उनकी इज्जत जाएगी. दैट्स व्हाई दे आर गोइंग टू मेक देम वेयर सर्टेन डिसेंट क्लोथ. ऐसा नहीं कि अपनी मर्जी से खुशी खुशी बच्ची को अच्छे कपड़े दे रहे हैं. अपनी प्रेस्टीज बचाने के लिए लोग क्या कहेंगे, ये सोच के उसने ऐसे कपड़े दिए. न्यू क्लोथ्स had never been made for Boli. आज तक उसने कभी भी कोई अच्छा कपड़ा, नया कपड़ा बनाया ही नहीं बोली के लिए उन लोगों ने. क्यों? क्योंकि बड़ी चार बहनें थी, तीन बहनें, उनके ही उत्तरण जो आते थे वो उसको पहनना था. तो ओल्ड ड्रेसेस ऑफ हर सिस्टर्स वर पास ऑन टू हर. बड़ी को, राइट, जो चंपा थी, राइट, बाकी की दो थी, वो दोनों के कपड़े उसको जैसे जैसे वो लोग निकालते गए उनको पहनने थे. No one cared to mend or wash her clothes. कोई उसके क्लोथ धोते भी नहीं थे, मेंडिंग रिपेयर भी नहीं करते थे. But today she was lucky to receive a clean dress, actually clean, but it was not a new one, which had shrunk. जो छोटा हो गया था धोने के बाद, जो कपड़ा श्रिंक हो जाता है ना, श्रंक आफ्टर मैनी वॉशिंग एंड नो लॉन्गर फिटेड चंपा. तो चंपा के उतरन क्लोथ उसको मिले,
बट अच्छा था, क्लीन था। सी वॉज इवन बाथ एंड ऑयल वॉज रब इन टू हर ड्राई एंड मैटेड, मैटेड मतलब डेंस है, डेंस। उसके उसको बाथ भी करवाया अच्छी तरह से, माथे में ऑयल भी लगाया जो इसके ड्राई रहते थे, डेंस हेयर में इतना कुछ ट्रीटमेंट दिया। ओनली देन डिड सी बिगिन टू बिलीव दैट सी वॉज बींग टेकन टू ए प्लेस बेटर देन हर होम। उसके लिए तो उसका घर नर्क ही था, बिकॉज सी वॉज नॉट ट्रीटेड वेल, सी वॉज नॉट गिवन इम्पोर्टेंस लाइक अदर चाइल्ड इन द होम। उसको ऐसा लगा कि घर से कोई बेटर प्लेस में जा रही हूँ, राइट लाइक दैट। व्हेन दे रीच द स्कूल चिल्ड्रन वर ऑलरेडी इन देयर क्लासरूम, राइट। वो लोग या तो लेट पहुंचे, राइट, या तो लेट एडमिशन लिया। रामलाल हैंडेड ओवर हिज डॉटर टू द हेड मिस्ट्रेस, प्रिंसिपल, उनको हाथ थमा दिया कि यो मेरी बेटी। लेफ्ट अलोन द पुअर गर्ल लुक्ड अबाउट हर विद फियर लेडन आईज, फियर लेडन, उसकी आंखें डरी डरी सी थी। शी वॉज फ्राइटेंड, शी वॉज अफ्रेड बींग अलोन ओवर देयर, वहां पे कोई भी जाने पहचाने नहीं थे। देयर वर सेवरल रूम्स, बहुत सारे रूम्स थे स्कूल में, एंड इन ईच रूम गर्ल्स लाइक हर स्क्वाटेड ऑन मैट्स, स्क्वाटेड मतलब पलाठी भर के बैठते हैं ना, सेट ऑन मैट्स, स्क्वाटेड, अच्छा वर्ड है याद रखना, राइट। रीडिंग फ्रॉम बुक्स और राइटिंग ऑन स्लेट्स, या तो बुक रीड कर रहे थे या तो पहले के जमाने में स्लेट में लिखते थे, पेन और स्लेट, राइट, स्लेट के ऊपर लिखे जाने वाली पेन थी, जो आजकल के बच्चों को शायद पता भी नहीं, देखा भी नहीं। हेड मिस्ट्रेस मतलब के प्रिंसिपल आज बोली टू सिट डाउन इन वन कॉर्नर इन वन ऑफ द क्लासरूम, एक आध क्लासरूम में इसको बिठा दिया। ऐसा नहीं कि क्लास वाइज, हाँ माइंड वेल, आजकल ऐसे डिफरेंट डिफरेंट स्टैंडर्ड होते हैं, जबकि पुराने जमाने में ऐसा नहीं होता है। एक ही स्कूल में अगर पूरे गांव के बच्चे आ जाए तो एक ही क्लासरूम में दूसरे दो तीन क्लासरूम में सभी बच्चे बिठा देते थे, 1, 2 लेके 10, 11 तक। बोली डिड नॉट नो व्हाट एग्जैक्टली अ स्कूल वॉज लाइक, इसको तो पता नहीं था, घर के बाहर वो निकली नहीं थी, दूसरे कोई किसी के घर नहीं गई थी। एंड व्हाट हैपन देयर, बट शी वॉज ग्लैड टू फाइंड सो मेनी गर्ल्स ऑलमोस्ट ऑफ हर ओन एज प्रेजेंट देयर। पर एक चीज उसको अच्छे, उसके हम उम्र बच्चे उसने वहां पे देखे, वो एक उसके लिए पॉजिटिव साइन थी। ग्लैड टू फाइंड सो मेनी गर्ल्स ऑलमोस्ट ऑफ हर ओन एज प्रेजेंट देयर, शी होप दैट वन ऑफ दिस गर्ल्स माइट बिकम हर फ्रेंड। उसको ऐसा लगा कि इतनी सारी हम उम्र गर्ल है, एकाध के साथ तो अच्छी फ्रेंडशिप हो जाएगी। ही सी कुड हैव मेड अ वन गुड फ्रेंड आउट ऑफ दैट। लेट्स सी व्हाट हैपेंड। द लेडी टीचर हु वाज इन द क्लास वाज सेइंग समथिंग टू द गर्ल्स बट भोली कुड अंडरस्टैंड नथिंग। टीचर कुछ बोल रही थी बट भोली वैसे इनोसेंट थी, पढ़ी लिखी नहीं थी, उसने आज तक कोई दुनियादारी देखी नहीं थी, तो उसको कुछ भी समझ में नहीं आया था। सी लुक्ड एट द पिक्चर्स ऑन द वॉल, और क्लासरूम में सब वॉल के ऊपर पिक्चर्स थे, उसको देख रही थी। कलर्स फैसिनेटेड हर, चार्म्ड हर, अट्रैक्टेड हर, राइट, उसको ये कलर्स अच्छे लगे। द हॉर्स वॉज ब्राउन जस्ट लाइक द हॉर्स ऑन विच तहसीलदार हैड कम टू विजिट देयर विलेज। उसने प्रैक्टिकल देखा था, हॉर्स का कलर वैसा सेम टू सेम पिक्चर में था, राइट। द हॉर्स वॉज ब्राउन जस्ट लाइक द हॉर्स ऑन विच तहसीलदार सजेस्ट करने आए थे ना उसके पापा रामलाल को कि अपनी बेटी को स्कूल में रखो वैसे। द गोट वॉज ब्लैक, एक गोट था, राइट, ब्लैक लाइक द गोट ऑफ द नेबर, उनके पड़ोसी के पास जो एक गोट या तो बकरी थी उसके जैसा ही ब्लैक कलर था। पैरोट वॉज ग्रीन लाइक द पैरोट सी हैड सीन इन द मैंगो ऑर्चर्ड, ऑर्चर्ड मतलब वो वाड़ी बोलते हैं ना, वाड़ी विस्तार मैंगो की, उसमें उसने एक पैरोट देखा था ग्रीन कलर का, उसके जैसा ही था। एंड द काउ वॉज जस्ट लाइक देयर लक्ष्मी दैट वॉज सोल्ड आउट। Suddenly, Polly noticed that teacher was standing by her side, smiling at her. But जब ऐसा होता है कई बच्चों को, टीचर अगर बच्चों के पास आके खड़ी हो जाती है तो बच्चे थोड़े डर से जाते थे, राइट, बच्चे थोड़े डर से आज भी जाते हैं, कोई कोई सब नहीं। She was smiling actually. What's your name, little one? बहुत प्यार से बोला, but she was stuttering, stammering, हॉल्टिंग फॉल्टिंग, तो पूरा नाम नहीं बता पाई। सी कुड स्टेमर
नो फर्दर देन दैट, आगे पूरा नाम नहीं बोल पाई, बोली ऐसा. देन ऑल ऑफ ए सडन सी बिगेन टू क्राई एंड टीयर्स फ्लोड फ्रॉम हर आईज इन अ हेल्पलेस फ्लड. वो तो एकदम से सॉबिंग करके रोने लगी, सॉबिंग मतलब के आंसुओं में बह गई वो. सी केप्ट हर हेड डाउन लाइक दैट एज शी सैट इन हर कॉर्नर नॉट डेयरिंग टू लुक अप एट द गर्ल्स हु सी न्यू वेर स्टिल लाफिंग एट हर. अब बच्चों को तो मौका चाहिए, ऐसा कोई एकाध राइट वीकलिंग मिल जाए तो उनको इमिडिएट करने में, चिढ़ाने में, राइट मेक ए फन ऑफ दैट, राइट मॉकरी ऑफ दैट करने में मजा आती है. When the school bell rang, all the girls scurried, बहुत अच्छा वर्ड है, scurried मतलब rushed through, out of the classroom. उनको तो घर जाने की चिंता थी, राइट क्योंकि उनका घर का एटमोस्फियर अच्छा होगा. जो बच्चों का घर का एटमोस्फियर अच्छा नहीं हो वो घर जाने से झिझकते हैं. And what about Bholi? Bholi dared not leave her corner. वो परमिशन की राह देख रही थी, उसको ऐसा पता नहीं कि बेल बजा और we have to go out. Her head still lower. She kept on sobbing. Sobbing, मैंने अभी अभी आपको बताया. Wailing, weeping, crying, right? अब टीचर की बारी, उसको एनकरेज करें. बोली, काफी आराम से पूछा. बेटा बोली, टीचर्स वॉइस वाज सो सॉफ्ट एंड सूदिंग. सूदिंग मतलब ईजिंग. इन ऑल हर लाइफ सी हैड नेवर बीन कॉल्ड लाइक दैट. इट टच हर हार्ट. She was very calming, very easing, right? That pleased her. और उसने ऐसा नहीं बोला, come on, get up. ऐसा बोला आराम से, get up बेटा. Said the teacher. It was not a command, not an order, but just a friendly suggestion. And Bholi immediately got up. Now बेटा, tell me your name. कितने softly teacher पेश आते हैं, primary, secondary के नहीं. Sweat broke out over her whole body. पसीना पसीना हो गई थी. Sweat मतलब पसीना हो जाना. Would her stammering tongue again disgrace her? क्या उसकी stuttering, stammering, halting, faulting tongue क्या उसको वापिस disgrace करेगी? इसको hopeless बनाएगी? For the sake of this kind woman, however, she decided to make an effort. उसने endeavor किया, उसने try किया, उसने attempt किया, उसने effort किया. She had such a soothing voice, very easy voice. She would not laugh at her. और वो हंसेगी भी नहीं, टीचर है. अभी भी वो पूरा नहीं बोल पाए, नीचे अगर आप लोग पढ़ेंगे तो. Still, stuttering, stammering, faltering, faltering, bo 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 bo. She began to stammer, stutter, falter, falter. But उसने appreciate किया. उसने उसको right, ऐसा नहीं बोला, no, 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 you can't say like that. Well done, teacher encourage her. This is the job of a teacher. Come on, now the full name. अब पूरा नाम बताओ. वो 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 and ultimately उसने बोला Bholi. At last she was able to say full name and felt relieved, a sigh of relief. And as if it was a great achievement for her, for the first time वो बिना हकलाए, बिना stutter किए वो बोली. Teacher के सामने, not against parents, क्योंकि parents तो उसको हमेशा डांटते रहते थे. Well done. The teacher patted her, sabasidi, patted her affectionately, very warmly, right, very sentimentally, and said, "Put the fear out of your heart. डर को हमेशा अपनी जिंदगी से भगा दो, right? डर को अपनी लाइफ से दूर करो. Don't be frightened, beta. You will be able to speak like everyone else." And Bholi looked up as if to ask, "Really?" जैसे वो पूछने वाली थी, पूछा नहीं, पर उसने ऐसा पूछा, right? बताया कि क्या सच में? राइट सच में मैं बोल पाऊंगी, सच में मैं कर पाऊंगी, ऐसा एक क्वेश्चन मार्क उठा. राइट देखते आगे. अभी यस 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 इट विल बी वेरी इजी. यू जस्ट कम टू स्कूल एवरी डे, विल यू कम? बोली नोडे यस. बोला नहीं, ओके नो, से इट लाउड, बोल के बोलो यस. एंड बोली हरसेल्फ वाज एस्टोनिश, surprise, startled, amazed, wondered, bewildered. इतने सारे वर्ड है. Astonished, amazed, startled, shocked, wondered, amazed, bewildered. That she had been able to say something very positively. Didn't I tell you, now take this book. So,
अपनी ये बुक निकालो और बुक में से कुछ न कुछ ऐसा है जो तुम पढ़ के या तो पिक्चर देख के देख के आना। द बुक वॉज फुल ऑफ नाइस पिक्चर्स एंड द पिक्चर्स वेर इन कलर, डॉग, कैट, गोट, हॉर्स, पैरट, टाइगर एंड काउ, जस्ट लाइक लक्ष्मी। काउ उसको बहुत याद आती थी, लक्ष्मी। एंड विद एवरी पिक्चर वॉज ए वर्ड इन बिग ब्लैक लेटर्स। और वहां पे बिग ब्लैक लेटर्स में उनके नाम भी लिखे थे कि गोट है, हॉर्स है, ये सब देख के उसको पहचानना है। पहले के जमाने में ऐसे पिक्चर बुक आज भी आती है, उसके नीचे नाम लिखा होता है, पढ़ना होता है, उसको रिकॉग्नाइज करना होता है। एंड इन वन मंथ, अगर आप देखेंगे तो इन वन मंथ यू कैन एबल टू डू दिस। बराबर, आई विल गिव यू अ बिगर बुक देन अ स्टिल बिगर वन। इन टाइम यू विल बी मोर लर्न देन एनी वन एल्स इन द विलेज। पूरे विलेज में तुमसे अच्छा कोई नहीं होगा। देन नो वन विल एवर बी एबल टू लाफ एट यू। कोई भी तुम्हारे पे हंसेगा नहीं, कोई भी तुम्हारे मजाक नहीं उड़ाए। डोंट नो बडी विल मेक फन ऑफ यू, मॉकरी ऑफ यू। पीपल विल लिसन टू यू, ध्यान से केयरफुली लोग तुमको सुनेंगे, ऐसा बताया। देन नो वन विल एवर बी एबल टू लाफ एट यू। पीपल विल लिसन टू यू विद रिस्पेक्ट एंड यू विल बी एबल टू स्पीक विदाउट द स्लाइटेस्ट स्कैमर। बिना हचकिचाहट, बिना हिचकिचाहट, बिना स्कैमरिंग, स्टटरिंग तुम बोल पाओ। अंडरस्टैंड? नाउ गो होम एंड कम बैक अर्ली टुमारो मॉर्निंग। आज की तरह लेट मत आना, कल जल्दी आ जाना। होली फेल्ट एज इफ सडनली ऑल द बेल्स इन द विलेज टेम्पल वर रिंगिंग एंड द ट्री इन फ्रंट ऑफ द स्कूल हाउस हैड ब्लॉसम इनटू अ बिग रेड फ्लावर्स। उसके लिए खुशी का माहौल आ गया, खुशी का माहौल आ गया। एंड दस आउट उसको ऐसा लगा कि कुछ लाइफ चेंज होने वाली है। हर हार्ट वॉज थ्रॉबिंग थ्रिलिंग विथ अ न्यू होप एंड अ न्यू लाइफ। ऐसा उसको देखने में आया। थोड़ा और आगे देखते हैं। 10 ईयर पास, धीरे धीरे समय बीतता गया, समय गुजरता गया, काल चक्र। विलेज बिकेम ए स्मॉल टाउन। डेवलपमेंट व्हाट यू कैन से इकोनॉमिकली एंड डेवलपमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ ए विलेज चेंज एंड टर्न इनटू ए टाउन। द लिटल प्राइमरी स्कूल बिकेम ए हाई स्कूल। स्कूल बन गई। देयर वर नाउ अ सिनेमा अंडर ए टीन शेड एंड ए कॉटन जिनिंग मिल भी आ गई। कॉटन मतलब वो रुई होती है ना, उसको कपास को काटने की जो मिल होती है, जिनिंग मिल होती है, जिनिंग मिल। द मेल ट्रेन बिगेन टू स्टॉप एट द रेलवे स्टेशन। रेलवे स्टेशन पे खड़ी भी होने लगी। यहाँ गुजरात में भी बहुत सारी जिन मिल है। एनी ऑफ द वेरियस मशीन यूजली एम्प्लॉइंग सिंपल टैकल्स, इसको और विंड लैस ऐसा होता है mechanism of hoisting to clear cotton of seeds with a gin. तो जीन बोलते हैं उसको, JIN pronunciation होता है। अब क्या होता है, उसका development हो गया, वहां पे cinema hall आ गया, जीन मिल आ गई। One night after dinner, Ramlal said to his wife, "Then shall I accept December's proposal?" क्या उसकी proposal या उसकी दरखास्त या तो उसकी offer, proposal मतलब offer। बिसंबर करके कोई कैरेक्टर है, क्या उसकी ऑफर हम लोग मान ले? मतलब दे आर टॉकिंग अबाउट हस्बैंड एंड वाइफ, दे आर टॉकिंग अबाउट द लास्ट चाइल्ड। यस सर्टेनली हिज वाइफ से। यहाँ पे मम्मी को भोली की जरा भी दरकार नहीं, भोली का जरा भी अच्छा नहीं सोती थी। आगे स्कूल जाते वक्त भी उसने बताया कि वो उसमें सेंस नहीं है, तो स्कूल की टीचर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगी। और यहाँ पे भी उसने उसकी शादी की बात छेड़ते ही बता दिया कि ओके ओके फाइन यू कैन। सो भोली विल बी लकी टू गेट सच ए वेल टू डू ब्राइट ग्रूम, अ बिग शॉप, अ हाउस ऑफ हिज ओन एंड आई हियर सेवरल थाउजेंड इन द बैंक। मोर ओवर ही इज नॉट आस्किंग फॉर एनी डाउरी, दैट इज द मेन थिंग। एज आई टोल्ड यू इन द समरी दैट जनरली पेरेंट्स ऑफ ए गर्ल इन द ओल्डन डेज दे वर सर्चिंग फॉर वेदर इट इज एड ऑफ हिज ओन एज, फादर की एज का हो, और उसके पास एसेट्स होना चाहिए, पैसे होने चाहिए, बैंक बैलेंस होना चाहिए, वो उसकी उम्र भले बड़ी हो, दिखावे में अच्छा नहीं हो, और डाउरी नहीं देनी पड़े। इन द ओल्डन डेज दे हैव टू प्रोवाइड डाउरी। डाउरी मतलब के काइंड ऑफ एंडाउमेंट, द गिफ्ट दैट
दैट दे हैव टू गिव फोर्सफुली एज पर डिमांड, इसको एंडाउमेंट बोलते हैं। दैट्स राइट, बट ही इज नॉट सो यंग, वो तो इतना यंग भी नहीं है। पापा को थोड़ी बहुत चिंता है, मम्मी को बिल्कुल भी नहीं। ऑलमोस्ट द सेम एज एज आई एम एंड ही ऑल्सो लेम, थोड़ा लेम भी है, राइट, प्रॉपरली चल नहीं पाता है, लंगड़ा है थोड़ा। मोर ओवर द चिल्ड्रन फ्रॉम हिज फर्स्ट वाइफ आर क्वाइट ग्रोन अप, बड़े बड़े बच्चे उसके पहली वाइफ के, यहां तक उसकी बात हुई, राइट। एंड नाउ रेस्ट ऑफ द चैप्टर विल सी नेक्स्ट टाइम। थैंक यू वेरी मच फॉर हियरिंग दिस वीडियो। इफ यू प्लीज यू शेयर एंड सब्सक्राइब।